तो गाइस यार वेलकम बैक। Wait a minute. Who are you? तो स्वागत है आपका एक ऐसे चैनल की वीडियो में जिसकी वीडियो एक साल में एक बार आती है, और कोशिश मैं यही करता हूँ कि क्वालिटी का कंटेंट बने, जो कि वैसे हो नहीं पाता। चलो छोड़ो, आज अब काम की बात करते हैं। आज हम आपके लिए वीडियो लाए हैं आउटडोर Onyx स्टूडियो 6K साउंड टेस्ट के ऊपर। ओके तो गाइस देखते हैं कि ये अभी ये देखो इतना छोटा सा स्पीकर है, ये मतलब खैर इतना भी छोटा नहीं पर इतना साइज़ का स्पीकर है इसका। इसमें एक मोनो स्पीकर है जिसमें वन ट्विटर है, वन स्पीकर है, और यहाँ पे ट्विटर होगा, यहाँ पे एक वूफर है, यहाँ पे रेडिएटर है, और बैक साइड में भी एक रेडिएटर है। तो देखते हैं इसका साउंड कैसा होगा आउटडोर में। वॉल्यूम वाइज चेक करेंगे, हाफ वॉल्यूम, देन क्वार्टर पास वॉल्यूम यानी कि आपसे थोड़ी ज़्यादा, और फुल वॉल्यूम। तो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग आपका भाई इतनी धूप में वीडियो शूट कर रहा है, उसके लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना। तो जैसे मैं कनेक्ट कर दें, से कनेक्ट हो चुका है। अब मैं गाना प्ले करता हूँ। अब हम गाना प्ले करेंगे एक हाफ से थोड़ी सी कम वॉल्यूम पे, जैसा कि आप देख सकते हैं। इतनी वॉल्यूम में मैं गाना शूट करने वाला हूँ, तो शुरू करते हैं। बिल्कुल स्टार्ट। हाफ वॉल्यूम कर रहा हूँ गाइस मैं। तो गाइस ये हाफ वॉल्यूम थी। अब एक और थोड़ा बेस वाला गाना मैं टेस्ट करा देता हूँ आपको हाफ वॉल्यूम पे। तो वॉल्यूम देख लेना आप, इतनी है। अरे इतना जूम बेटा तुमसे ना हो पाएगा। यही है गाइस, हाफ वॉल्यूम पे अगेन। थोड़ा गाइस पास जाते हैं इसके। It's that first day of first grade, that cute girl, your third date, that backpack, that snapback you've had since the third grade. The first time you got laid, the worst time you got played. It hurt, but you're okay. You learn from your mistakes. Your friends back in high school, we thought we were so cool. We'd steal Jack, my dad's stash, and drink the whole night through. The first time you first moved, that's new job, a new rules, new student, made new friends, a new start, a new you. I guess things could be worse. Dad's in sales and my mom is a nurse. Yeah, family comes first. Remember all the good and forget about the worst. Yeah, some things will burn and others will hurt, but you can make it work. Yeah, just flash back and be glad that you can look back at a good past, happy that you have that. I like living in the past, it makes me thankful for everything I have. Yeah, every time that I laugh, it makes me grateful for the present and the past. Yeah, don't live life too fast, take it all slowly and you can make it last. Yeah, check all the friends that you had back in your math class, and be glad that you're rapping when you look back. Look back, look back, look back, look back, look back, look back. तो गाइस कुछ ऐसा साउंड टेस्ट था। अब ज़रा इसको हम चार्ज लगा के देखते हैं। एसी और डीसी में इसमें थोड़ा फ़र्क होता है वाटेज में। तो अब जल्दी से इसको चार्ज लगाते हैं और आवाज़ का डिफरेंस देखते हैं। हाँ गाइस, एक चीज़ मैंने इसमें देखी, वैसे इसका तो धूप एल्यूमिनियम है जो टॉप में इसका जो हैंडल है वो गर्म नहीं होता धूप में। सबसे अच्छी बात मुझे यही लगती है इसकी। जबकि जो मेरा आईपैड अभी धूप में था एकदम गर्म हो चुका है बहुत ज़्यादा। तो ये अच्छी बात है, आपको काम आएगी। तो मैं जल्दी से चार्ज लगाता हूँ इसको और हम साउंड टेस्ट करते हैं इसका। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे रेड लाइट चालू हो गई है, अब दिखाओगा शायद। इसका मतलब हम चार्ज लगा चुके हैं। हम सॉरी गाइस, मेरी आवाज़ में थोड़ी
सांस फूली है क्योंकि मैं बहुत ऊपर नीचे कर रहा हूँ। तो गाइस चार्ज लग चुके हैं, अब जल्दी से हम साउंड टेस्ट करते हैं। अब इसी AC मोड वर्सेस DC मोड की वीडियो भी आने वाली है अगले साल, नहीं अभी थोड़े दिन। बेटा तुमसे ना हो पाएगा। 1-2 दिन में आ जाएगी, वो भी चेकआउट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आपका भाई जो धूप में वीडियो बना रहा है उसके लिए एक बार एक सब्सक्राइब और एक लाइक तो बनता है। तो अब जल्दी से मैं गाना प्ले करता हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करते। स्पीकर ऑन कर देता हूँ। ऑन हो चुका है, कनेक्ट हो चुका है। तो चलिए जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं गाना वापस से। 1 सेकेंड, यही वाला गाना फिर से प्ले करूँगा तो करते हैं फिर से। फुल कर रहा हूँ मैं बस। Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside. Trying to get over you. तो गाइस ये कुछ ऐसा टेस्ट था। अरे इतनी हवा क्या है यार, आज ही सारी हवा चलनी है क्या, वीडियो भी नहीं बनाने देते। तो गाइस ऐसा कुछ था। अगर आपकी क्वालिटी वीडियो की इतनी अच्छी नहीं आ रही हो तो मुझे माफ़ करे, तो क्योंकि कैमरा थोड़ा कमज़ोर है। तो गाइस ऐसा कुछ था इसका आउटडोर टेस्ट। तो ज़रूर उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो। जो आपको कमी लगी हो इस टेस्ट में वो मुझे ज़रूर कमेंट करें, चाहे लाइक ना करें वीडियो का, पर कमेंट करके बता दें कि क्या प्रॉब्लम है वीडियो में, क्या मतलब क्या गलती है, तो हम उसको नेक्स्ट टाइम इम्प्रूव करेंगे। तो ये वेस्ट वीडियो वगैरह मत लिखना क्योंकि मुझे पता नहीं चलता फिर मेरी गलती ज़रूर लिख देना। बाकी सब ठीक है। थैंक यू गाइस, थैंक्स फॉर वाचिंग। और अब नई वीडियो आने वाली है 1-2 दिन में, तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को। AC मोड वर्सेस गाइस गेस व्हाट ये मेरा कैमरा यानी कि मेरा फ़ोन रखा हुआ है यहाँ पे ठंडा होने के लिए। ये प्रॉब्लम आती है धूप में शूट करने को। तो गाइस मेरे पास कोई iPhone 11 वगैरह तो है नहीं जो कि गर्म नहीं होता। इसका प्रोसेसर बहुत गर्म हो जाता है तो फिर ये बंद हो जाता है काम करना, वार्निंग आ जाती है ओवरहीट की।